चातड़ सीधे हो जाना एक तो ना कोई पता नहीं जैसी हल्ला लगी रहा था हो गई बिल्डिंग ये अंब भी गया अंब भी गया लई पे होना है कोई है काम गया गया बस अंब गया तो फिर ये दुकाना कियां ओए भी गईयां दुकाना ऊपर लगा दुकाना है पता नहीं पूरे समझ गया वो आया वो आया ये हमारे चातरू चौक के हाल देखिए ये हमारे चातरू का हाल आज फिर से फट आ गई ये हमारा टांडी खड़ा साथ में रिपोर्टर हमारा सस्ते रिपोर्टर के साथ टांडी हमारा गया गया हाँ डांग चक्का डांग चक्का ओ